गाइस देखना, ये लड़का ये बोतल को घुमाएगा इसके सामने और फिर देखना इसको मुंह मतलब वो लगा के माथा लगा के आंखों ऊपर दे के फिर करती भाई बिल्लू भाई क्या हो गया, नीचे में डाल दिया। अरे जाल दिखाएगी अभी लड़की धक्का दे दिया लड़की। कैसे करना है फिर पीछे भाई, क्या निकला भाई। ये लड़का क्या कर रहा है और नीचे उसमें बैठ गया।